ये आज हमारे पास सोनी का 43W 950C सेट आया था, जिसमें कस्टमर की कंप्लेन थी कि कोई साउंड नहीं आ रही है, नो साउंड में था ये सेट। तो हमने इसको खोला और काफ़ी देर इसमें डायग्नोस करने के बाद हमें पता चला कि इसमें ये साउंड आईसी जो लगी हुई है, एक यहाँ पे है और एक ये बूफर वाली है। साउंड बार, इसमें साउंड बार लगा हुआ है नीचे, उसके लिए है ये वाली। और ये जो हमारे सेट के अंदर है स्पीकर, उसके लिए है। तो ये दोनों आईसियाँ परफेक्टली ओके हैं, लेकिन इसमें जो सीरियल डाटा आता है, सीरियल डाटा और क्लॉक इस वाली आईसी पे वो मिसिंग था। और वो हमें ट्रेस करने पे पता चला कि ये आईसी के पास यहाँ पर ये जो यहाँ आप देख सकते हैं, ये जो एफआर लगी है एरे, इसके बगल में आप देख सकते हैं यहाँ पे ये कॉइल ओपन हो गई थी। तो हमने इसकी जगह 0 ओम का रेजिस्टेंस लगा दिया है और अभी ये सेट परफेक्टली काम कर रहा है। परफेक्टली इसमें साउंड आ गई है। अभी आपको हम इसको चला के दिखाएंगे। ये अभी हम इसमें अडेप्टर लगा रहे हैं। देखिए सेट ऑन हो रहा है। ये सोनी आ गया। ये देखिए ऑन हो गया है। अब हम इसका होम खोल लेते हैं एक बार। होम खुल गया है। ये देखिए आपको साउंड सुनाई दे रही होगी वैसे भी। फिर भी हम इसमें एक बार यूट्यूब चलाएंगे। टॉयलेट है जाना, पर पब्लिक टॉयलेट? अरे ना ना, दिखे क्लीन, जर्म्स एक्सट्रीम। नया हार्पिक टॉयलेट सैनिटाइजर स्प्रे, पॉप स्प्रे गो किल्स 99.9% जर्म्स। अब पब्लिक टॉयलेट जाना है, नो प्रेशर। हार्पिक टॉयलेट सैनिटाइजर स्प्रे। भैया हाँ छोटे, कर ली गाड़ी फाइनल? अरे भैया गाड़ी कोई भी, मक्खन जैसी। श्री गुरु चरण सरोज रज निज मन। तो जैसा कि आपने देखा कि अभी ये साउंड इसका परफेक्टली ओके चल रहा है। तो अगर आपके पास भी कोई ऐसी प्रॉब्लम आती है तो आप भी ऐसे ही सॉल्व कर सकते हैं।